اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین ہماری ویوز بہنوں کی نے ہمیں خواہش ظاہر کی اور بہت سے ٹاپکس ہمیں ڈسکشن کے لیے دیے کہ ہم ان کی ٹاپکس پہ جو ہے اپنے پروگرام میں ڈسکشن کریں اور انہی کی ٹاپکس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج سے ہم نے یہ ایک منتھلی پروگرام شروع کیا ہے جو کہ ہر مہینے کی پہلی سنڈے کو انشاءاللہ ہم پیش کیا کریں گے اور اس میں ہم اپنے تمام ویوز کی ریکویسٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس ٹاپک پہ ڈسکشن کیا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آج جو پہلا ٹاپک پہلا پروگرام ہم لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ ہمارا ٹاپک ہے ڈومیسٹک وائلنس ڈومیسٹک وائلنس یعنی کہ گھریلو تشدد ڈومیسٹک وائلنس کا مطلب ہے یعنی کہ اپنی طاقت کا غلط استعمال کرنا اس کا اظہار کئی طریقوں سے کیا جاتا ہے جیسے کہ جسمانی اذیت گالی گلوچ جنسی تشدد اور جذباتی دھمکیاں یا مالی زیادتی اور بہت سی دوسری چیزیں اس میں شامل ہیں یہ ایک ایسی بیماری ہے جو کہ بہت تیزی کے ساتھ ہمارے معاشرے میں پھیل رہی ہے اور دیمک کی طرح گھروں کی خوشیوں کو چاٹ رہی ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ آج ڈومیسٹک وائلنس پر قانونی اور اسلامک یعنی کہ لیگل اینڈ اسلامک دونوں پوائنٹ آف ویو سے اس پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے اور اس کی تہ تک پہنچنے کی کوشش کریں گے اور دیکھیں گے کہ انسان ایسا خطرناک قدم کیوں اٹھاتا ہے اور اس کا سولیوشن کیا ہے تاکہ ظلم اور تشدد کرنے والے کو یہ احساس دلایا جائے کہ یہ ایک گناہ ہے اور اس کی سختی کے ساتھ مذمت کی گئی ہے اس کا دنیا اور آخرت میں سخت عذاب ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جس پر تشدد کیا جاتا ہے جو مظلوم ہے اس کو بھی ہم احساس دلائیں کہ وہ اس سچویشن سے نکل سکتا ہے تھوڑی سی ہمت اور حوصلے کی ضرورت ہے اور اس کو انکریجمنٹ دلائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ تاکہ وہ ریئلائز کریں کہ وہ اس خطرناک سچویشن سے نکل کے اچھی زندگی گزار سکتی ہے تو انشاءاللہ اسی پہ گفتگو کرتے ہوئے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ کا تعارف کراتی ہوں میرے ساتھ موجود ہیں محترمہ سیدہ فرت حسین صاحبہ اور ان کے ساتھ میرے رائٹ سائڈ پہ جو ہمارے آج کے گیسٹ ہیں محترمہ نورین یاور یہ تھیراپیوٹک کانسلنگ میں تھیراپیوٹک کانسلر ہیں اور اس کے ساتھ ڈاکٹر رخسانہ اور میرے لیفٹ سائڈ پہ تعظیم جعفری جو آج یہاں پہ ایز اے مدر ان لا بھی ریپرزینٹ کریں گی اور کانسلر بھی یا آپ ایگنی آنٹ کہہ لیں اور ان کے ساتھ نوید صابر جو کہ سوشل ورکر ہیں جو تقریباً 15 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا وہ اس پروفیشن میں کام کر رہی ہیں تو اسی کو ہم آگے بڑھاتے ہیں پہلا سوال تو میں چاہوں گی کہ ہم تھوڑا سا ڈومیسٹک وائلنس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ڈومیسٹک وائلنس کیا چیز ہے تاکہ اس بجائے اس کے کہ ہم اس پر گفتگو کریں پہلے اس کی ہم فلسفی کو سمجھیں کہ کیا چیز ہے اسلام اس کو کیسے ڈیفائن کرتا ہے تو اس کے لیے میں محترمہ فرز صاحبہ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ وہ ذرا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ اس پہ روشنی ڈالیں کہ ڈومیسٹک وائلنس کسے کہتے ہیں جی بہت بہت شکریہ نبیلہ بہن اور میں تمام ناظرین کی خدمت میں اور جو حاضرین ہیں ان سب کی خدمت میں السلام علیکم اس سے پہلے کہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز کریں میں اس بات کی نشاندہی کرنا چاہوں گی کہ جس موضوع کو ہم لوگوں نے آج کے اس پروگرام کا عنوان قرار دیا ہے اس کی ہمیں امپورٹنس کو سمجھنا چاہیے کہ کتنا اہم اور امپورٹنٹ یہ ٹاپک ہے کیونکہ ایک انسانی معاشرے کی جو تشکیل میں جو اہم رول ادا کرنے والی جو چیز ہے وہ آپ کا گھرانہ ہوتا ہے یعنی آپ کی فیملی آپ کا خاندان آپ کے گھر سے معاشرے کی تشکیل شروع ہوتی ہے اور پھر اس کے بعد گھر میں وہ تمام افراد شامل ہوتے ہیں ان کے رویے ان کے سلوک اور ان کا آپس میں جو ریلیشن شپ ہے اس سے ایک معاشرے کی تشکیل ہوتی ہے اور وہی سلوک اور رویہ جو ہے اس سے معاشرہ متاثر ہوتا ہے اور اب ان افراد میں دیکھا جائے تو جو سب سے زیادہ قابل توجہ جو افراد ہیں وہ ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں میاں اور بیوی جو ایک فیملی کی ایک گھرانے کو تشکیل دیتے ہیں جن سے ایک گھرانہ جو ہے وہ قائم ہوتا ہے تو ان دونوں کے رویے کو بہت ہی ان کا رویہ جو ہے وہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے
और उस रवैये के लिए इस्लाम की एजुकेशन बहुत ज़रूरी है कि हमको मालूम होना चाहिए कि एक फैमिली इन्वायरमेंट जो है, एक ख़ानदान का माहौल इस्लामिकली किस तरीके से होना चाहिए, उसके हवाले से हमें अपने आप को एजुकेट करना है। जहाँ पर इस्लाम की लैकिंग होती है माशरे में, इंसानियत का जहाँ एहतराम नहीं होता, वहाँ पे नाइंसाफियाँ जन्म लेती हैं और उसकी वजह से माशरे में बुराइयाँ पैदा होती हैं। और उन बुराइयों में जो अहम बुराई की तरफ नबीला बहन ने जो है तवज्जो दिलाई है, जो तशद्दुद, डोमेस्टिक वायलेंस की, जो कि कहने को जुल्म की जब इंतहा पर, जब जुल्म अपनी इंतहा पर जाता है तो तशद्दुद पैदा होता है। अब आप ये सोचिए कि माशरा कितना करप्ट हो गया है कि जो जुल्म की आखिरी एक हद है वहाँ पर इस वक्त हमारा माशरा खड़ा है, और जिसकी वजह से डोमेस्टिक वायलेंस इतने ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर गया है कि जिसने हमारे माशरे को बहुत ही डैमेज किया है और इंसान साजी के लिए एक बहुत बड़ी रुकावट है। तो मैं नाज़रीन से भी ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इसको लाइट ना लें, इसको एज अ एक प्रोग्राम, एक टॉपिक ना लें कि भी एक प्रोग्राम था, डिस्कस हुआ, अच्छा हमें पता चल गया। नहीं, इसका मकसद ये है कि हमें अपनी इसलाह करनी है। मैं अपनी ज़ात के हवाले से कहूँगी कि इस प्रोग्राम के हवाले से मैं ख़ुद अपने रवैये को जो है उसकी तरफ नज़रसानी करूँगी कि आया मेरे रवैये में वो कहाँ पर ये चीज़ें आती हैं कि जो तशद्दुद का के नाम से जानी और पहचानी जाएं। तशद्दुद वो रवैया है, असल में तशद्दुद सलूक है जो इंसान की जहनी कैफियत का आईनादार होता है कि इंसान के अंदर इंसान की सोच, इंसान की मेंटेलिटी, इंसान की फ़िक्र किस तरीके से है। और जब वो उस अपनी जहनी फ़िक्र को जब अमली जामा पहनाता है तो उससे दो रिएक्शन होते हैं, एक सुलूक और दूसरा बद सुलूकी। सुलूक वो काइंडनेस है, वो लव है, वो केयर है जो इंसान की जहनी कैफियत को जाहिर करता है जब वो हेल्दी सूरत में होता है। और तशद्दुद इंसान की जहनी वो कैफियत है जो मरीज़ है, जिसको इलाज की ज़रूरत है और उसके इस मर्ज़ की निशानदेही की ज़रूरत है, क्योंकि खुदावंदे करीम ने इंसान को फितरतन मोहब्बत का पैकर बनाकर भेजा है। ये फितरी अमल नहीं है। इस बात पे हमें फोकस करने की ज़रूरत है कि तशद्दुद जो है वो एक फितरी अमल नहीं है, यानी कि अल्लाह ने तो हमको जो है मोहब्बत का पैकर बनाकर भेजा है। और सबसे पहले जब इंसान इस दुनिया में आता है तो पहली आगोश जो है वो मोहब्बत है, जो ममता की सूरत में उसको इस दुनिया में वेलकम करती है। तो जाहिर है कि मोहब्बत इतना इम्पॉर्टेंट एक रवैया और सलूक है जो इंसान साजी के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। और जब इंसान अपनी फितरत के अगेंस्ट जाता है तो फिर उसकी फितरत में इस किस्म के रवैये जन्म लेते हैं कि जिनकी इस्लाम बिल्कुल इजाज़त नहीं देता, जिसको आप तशद्दुद का नाम, जुल्म का नाम देते हैं, बदसलूकी का नाम देते हैं। तो ये बीमारियां उस वक्त पैदा होती हैं। तशद्दुद की इस्लाम में कहीं भी किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं है, और इसमें हमें अपने आप को एजुकेट करने की ज़रूरत है कि हम हमारी तशद्दुद के हवाले से क्या डेफिनेशन है, कि हम तशद्दुद किस चीज़ को समझते हैं। हम ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने जो हमें हुकूक़ दिए हैं उन हुकूक़ का इस्तेमाल हम कर रहे हैं, ये तशद्दुद नहीं है। हुकूक़ जब खुदा अल्लाह ताला ने दीन इस्लाम में हुकूक़ अल्लाह और हुकूक़ुल इबाद को रखा है, जब हुकूक़ अल्लाह और हुकूक़ुल इबाद की इंसान अदायगी करता है तो उसमें हुदूद हैं, बाउंड्रीज़ हैं। उन बाउंड्रीज से जब आप तजावुज़ कर जाते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल कि अगर वालदैन का ये हक़ है
कि औलाद उनकी इताअत करे, उनकी मुती व फर्मा बरदार हो, तो वो उसकी हदूद हैं कि किस हद तक इताअत वालदैन की उस पर वाजिब है। जहाँ वो हदूद को क्रॉस कर जाएं वालदैन, वो तशद्दुद है। अगर मैं उस चीज़ को एक्सप्लेन कर पाई हूँ, जहाँ भी उन बाउंड्रीज़ को जब हम क्रॉस करते हैं, जो राइट्स हमको अल्लाह ताला ने दिए हैं, जब उनको हम क्रॉस करते हैं, तो वो तशद्दुद के ज़ुमरे में आ जाते हैं। तो इंशाल्लाह प्रोग्राम में हम इसको डिस्क्राइब बिल्कुल बजा फरमाया। लेकिन हम मेन चीज़ तो यहाँ पे कि हम रियलाइज़ नहीं करते कि ये सब चीज़ें जो है तशद्दुद में आती हैं। हम सिर्फ जब तक मार पीट या इस तरह सीरियस कोई कदम ना लिया जाए तो उसको ही तशद्दुद समझते हैं। नाज़रीन, अपने आपको बताती चलूँ कि हमारी जो लाइव कॉल्स हैं वो ओपन हैं और हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत कर सकते हैं। हमारा टेलीफोन नंबर जो है स्क्रीन पर आ रहा है। बहुत माजरत के साथ कि अभी तक हमारा जो लोकल नंबर है वो अभी तक ठीक नहीं हो सका, लेकिन जो मोबाइल नंबर स्क्रीन पर आ रहा है, आप प्लीज़ हमें कांटेक्ट करें, क्योंकि हमारा जो ये प्रोग्राम है हमने आपकी रिक्वेस्ट पर रखा है। जो लोगों को भी किसी किस्म की भी कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी, हमारे साथ यहाँ पे सोशल वर्कर्स मौजूद हैं, काउंसलिंग में प्रोफेशनल काउंसलर्स मौजूद हैं, डॉक्टर्स हैं, तो हम आपको बिल्कुल सही तरह से एडवाइस इंशाल्लाह ताला जहाँ तक पॉसिबल हो सके दे सकेंगे, बेहतरीन तरीके से गाइड कर सकेंगे। हमारा मकसद यही है कि जो लोग इस प्रॉब्लम में हैं इस वक्त, जहाँ पर भी हम उनको सही तरह से गाइड कर सकें और आपको उस प्रॉब्लम में से निकाल लें ताकि आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें। तो हमारा नंबर स्क्रीन पर आ रहा है और चलिए हम अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं। और पहले तो मैं अपने गेस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने हमारे प्रोग्राम में आज शिरकत की, अपना कीमती वक्त निकाला। और मैं जानती हूँ कि बैंक हॉलीडे का वीकेंड था, ईस्टर वीकेंड था और सब बहुत मसरूफ़ थे और सबकी कमिटमेंट्स थी और सब अपनी कमिटमेंट्स को छोड़ के हमारे पास इस प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए आए हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर। और पहले हम चलते हैं, हमारे साथ जो हैं हमारी बेटी हैं नवीद साबिर, और उनसे पूछते हैं, जो सोशल वर्कर हैं, 15 साल से ज़्यादा इस प्रोफेशन में काम कर रही हैं, एक्सपर्ट हैं माशाल्लाह, और उन्होंने बहुत से केसेस देखे हैं। जी नवीद, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि आप क्या समझती हैं कि इस लीगली डोमेस्टिक वायलेंस में क्या क्या चीज़ें आती हैं? द डेफिनेशन ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस इज सीन एज वायलेंस, फिजिकली abusive and controlling behavior which is usually directed at a spouse. Assalamualaikum Sam, thoda sa main aapko, sorry, I'll just stop you here because my sir ji caller hai maujood hain. Ji Assalamualaikum. Waalaikum Assalam. Ji ji apna naam batayenge bhai? Ji main Dublin Ireland se Asif Hussain baat kar raha hoon. Ji ji farmaiye. Par kaam karta tha. Ji. मेरी वाइफ वहाँ के एक हॉस्पिटल में जॉब करती थी 2 साल पहले, हमें वहाँ से, जो आजकल वहाँ पे शियों को निकाला जा रहा है, हमें वहाँ से दरबदर कर दिया गया। अच्छा जी। वाइफ को यहाँ डबलन में एक जॉब मिल गई, यहाँ उसने इम्तिहान पास किया था जी जी। पिछले 1 साल से वो जॉब कर रही थी जी। मैं उसकी स्पॉन्सरशिप में यहाँ आयरलैंड डबलन में आ गया जी। 1 साल पूरा हो गया, मेरा वीजा अभी तक जो है उस पे मुझे काम करने की इजाजत नहीं है जी। जबकि जनवरी के आखिरी हफ्ते में मेरी बीवी को दूसरी मर्तबा ब्रेस्ट कैंसर का अटैक हुआ, 2 फरवरी को उसका ऑपरेशन हो गया जी। और ऑपरेशन के बाद इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ आयरलैंड के कवानीन के हिसाब से 3 महीने तक तो उसको तनख्वाह के साथ छुट्टी मिलेगी, उसके बाद उन्होंने कहा 6 महीने तक मजीद आपको रेस्ट। हमारे घर में आमदनी कोई नहीं है, 2 बच्चे, अब आप मुझे बताइए इन छोटी छोटी बातों की वजह से जो घर में इस किस्म के तशद्दुद और ये होती हैं, इससे मैं किस तरह से निजात हासिल कर सकता हूँ कि मुझे काम की इजाजत नहीं है, वाइफ की आमदनी खत्म हो गई है, और इस प्रदेश में हम किस तरह से अमल करें? पाकिस्तान जा नहीं सकते क्योंकि पाकिस्तान जाते हैं तो वहाँ के हालात आपके सामने है। मुझे एक दफा रुखा कर लिया गया था, मेरे पास जो कुछ जहाँ पहुंची थी वो दे के जान छुड़ाई में। बहुत शुक्रिया भाई आपका कॉल करने का। आई थिंक आपका मोर और लेस केस जो है वो लीगल केस लग रहा है, लेकिन बहरहाल देखते हैं कि इसमें क्या हम कर सकते हैं जी। जी वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। आपसे मैं पूछ रही थी कि डेफिनेशन क्या है डोमेस्टिक वायलेंस की अकॉर्डिंग टू दिस लॉ? डेफिनेशन अगेन इज वायलेंस और फिजिकली अब्यूसिव बिहेवियर, controlling behavior which is directed towards one spouse, and usually most cases the victims are women,
And but it, domestic violence isn't seen as a one-off incident. Mm. This is a pattern of abusive behavior, okay, which is ongoing, where the partner spouse tries to gain control via abuse, physical abuse, violence. And this is where the abuser seeks power over the victim. Mm. And it's about control and power, which is gained, unfortunately, via violence and abusive behavior, physically abusive behavior, and emotionally abusive behavior also comes under the definition of domestic violence. So, and the perpetrators, unfortunately, mostly are men, and it's the victims are women. In most case scenarios are women. Yes. So what would you say, is it more in the local population, or it's more in the Asian community? I think domestic violence cuts across all class, status, professions. I think it's prevalent in all. It's something that, you know, individuals, whether you can be a professional person, you can be a doctor, and you can still be a perpetrator. Oh. There's been cases where you do get professional people who are also sort of, you know, who are physically abusive to their partners. So it's not just, I think generally people might think that domestic violence is something that may be uneducated, lower classes, but it doesn't. It cuts across all classes, all status, all professions. Mm. And I don't think you can say that, oh yes, you know, more Asian men are perpetrators or English men. I think it's all across, you know, different races. It can be black men, Asian men, white men, it doesn't matter. So you can't, you know, there's not, I wouldn't be able to say that you can't pinpoint on certain, and you can't stereotype, although unfortunately I think people do stereotype and think that, oh, you know, Asian men are very physically abused or abusive to their spouses, but that's a stereotype, and it's not Asian. You can't say it's just Asian men, it's Asian, white men, black men, cuts across all races. ओके थैंक यू. इन्होंने जो डिस्कस किया उसमें पावर का जो है एलिमेंट है कि इट्स अबाउट पावर कंट्रोल. ये चीज हम लोग पॉइंट आउट इंशाल्लाह करेंगे इसको डिस्कस करेंगे. कंट्रोल इज एसर्टेन थ्रू अब्यूसिव बिहेवियर. यस. सो ओके थैंक यू नवीद जी. आपकी तरफ आते हैं मैं. नौरीन, आप काउंसलिंग करती हैं काफी देर से इस प्रोफेशन में. हाँ जी. तो आप क्या समझती हैं, जैसे जो भी आपके पास कोई ऐसा पेशेंट आए, और आप कौन से पर्टिकुलर टाइप ऑफ पेशेंट्स को डील करती हैं, या कोई भी डोमेस्टिक वायलेंस का पेशेंट जो होता है, उसको विक्टिम जो होता है, आप उसको डील करती हैं? नहीं, किसी भी तरीके से जो आते हैं उनको डील करती हूँ मैं. जैसे डिप्रेशन होता है मेनली, एंग्जाइटी होती है, स्ट्रेस होता है, बरीवमेंट होती है. लेकिन क्योंकि हम आज डोमेस्टिक वायलेंस की बात कर रहे हैं, तो उसमें डोमेस्टिक वायलेंस में बहुत ज़रूरी है कि इमोशनली तौर पे उनको सपोर्ट किया जाए. जी माजिद के सामने ऐसा कॉलर है. जी अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. जी भाई, अपना नाम बताना चाहेंगे? हेलो, आई थिंक कॉल ड्रॉप हो गई. जी आप दोबारा से कॉल कर लें, आपकी कॉल शायद ड्रॉप हो गई थी. जी जी सॉरी. जी मैं ये कह रही थी, तो इमोशनली जो हर्ट हुए होते हैं उनकी हेल्प करनी बहुत ज़रूरी होती है. तो इमोशनली तौर पे उनको सेटिस्फाई करना, उनको सपोर्ट करना जो है वो काउंसलर की जिम्मेदारी होती है. और बहुत मुश्किल होता है जो ऐसे लम्हे से गुजर रहे होते हैं, उनके लिए उनको सपोर्ट करना. पहले तो आके मदद मांगना ही एक बहुत बड़ी इट्स अ बिग टास्क फॉर देम के यू नो सबके सामने आके पहले बताना, क्योंकि एक एडमिट करना और एक स्ट्रेंजर को आके अपनी सारी सुनाना, अपनी सारी बात. तो एक तो हमारी स्पेशली क्योंकि हम एशियन कम्युनिटी में बैठे हुए हैं, तो हम बहुत कई लोग यू नो दे डोंट फील कम्फर्टेबल, स्पेशली वुमेन, दे डोंट फील कम्फर्टेबल, दे डोंट फील सेफ. और ऊपर से हमारी जो कम्युनिटी होती है, हम एक दूसरे को जानते हैं, तो फिर उसमें उनको ये होता है कि हमारी बात कहीं बाहर ना चली जाए, मेरी सास, मेरी बहू या मेरी जेठानी, मेरी देवरानी को ना पता चल जाए. तो उसमें हम उनको ये
कमिट करते हैं कि हमारा बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल है, उसमें हमारी बात जो होती है वो बाहर नहीं जाती अनलेस के उनको कोई फिजिकली तौर पे कोई डेंजर हो उनको या कोई थ्रेट हो या जी जी तो फिर उस तो फिर उसमें फिर हम रिपोर्ट करते हैं अपने मैनेजर को या सुपरवाइजर को जी। रुखसाना बहन आपकी तरफ आते हुए कि आपके पास भी जाहिर है आपने पेशेंट देखे होंगे इसके विक्टिम्स आते हैं ऐसे डोमेस्टिक वायलेंस से, तो क्या आप स्ट्रेट अवे रिकॉग्नाइज कर लेती हैं या कि आपको आइडिया हो जाता है कि ये डोमेस्टिक वायलेंस का पेशेंट? कभी तो सवाल आपका बहुत अच्छा है इसलिए कि ये एक ऐसा वाहिद मौका होता है कि जब डॉक्टर और पेशेंट के दरमियान अक्सर कोई तीसरा शख्स नहीं होता, होता है और कभी नहीं, और आप रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि हम तन्हाई में पेशेंट से कंसल्टेशन करना चाहते हैं, पेशेंट को देखना चाहते हैं, या पेशेंट भी रिक्वेस्ट कर सकती है। बिल्कुल, और ये बहुत एक बेहतरीन मौका होता है कि जब जनरली हमारी ख्वातीन या यंग लड़कियां प्रेग्नेंट होती हैं तो उन्हें वन टू वन मिलने का चांस होता है, और अब गवर्नमेंट की जो लेजिस्लेशन है और जो मैटरनिटी केयर है उसमें एक्चुअली बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है टू आइडेंटिफाई द डोमेस्टिक वायलेंस जी। और ये हमारी एक वन ऑफ द जिम्मेदारियों में से ये है कि हम लोग जब हिस्ट्री लें तो कोशिश करें कि उसमें हम पेशेंट को एनकरेज करें। ज़रूरी नहीं कि हर पेशेंट डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हो, तो हमें अपनी लिमिट्स में रह के, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि पेशेंट ऑफेंसिव भी। जी हमारे साथ कॉलर हैं जी। हेलो, हमारे साथ कॉलर हैं जी। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, कौन जी? जी जी बताइए। आज आपने बहुत अच्छा प्रोग्राम रखा है। आप अपना नाम बताएंगे? जी मैं नाम नहीं बताना चाहती। जी जी बताइए आप। जी फरमाइए जी। आप प्लीज, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके उनके घर वाले उन पर बहुत जुल्म करते हैं, पाजी उनके तो कोई सुनता भी नहीं है घर में, उनके ससुर है वो जुल्म करते हैं उनके ऊपर, उनके घर वाले उनकी नंदे सासे सब जुल्म करते हैं, तो पाजी वो बिल्कुल नहीं सुनते हम लोगों की, अगर हम लोग आगे बोलना भी चाहें कुछ। अच्छा, क्या आप बताना चाहेंगे किस किस्म का जुल्म आप इससे मुराद? हेलो जी, वो जी पाजी वो गलत गलत बातें करते हैं और फिर इल्जाम लगाते हैं हम लोगों पे, तो आपने बहुत ही अच्छा टॉपिक रखा है पाजी हमारे लिए। और घर में और कौन है उनके? आप कह रही हैं आपने सुसर मेंशन किया, और उसके साथ साथ क्या आपके शौहर भी ऐसे ही करते हैं? जी जी सुसर जो है ना कभी कभी गलत काम करने लगते तो उसके ऊपर कोई यकीन भी नहीं करता, अगर जाके आगे बताए ना तो फिर हमें लोगों को ऊपर डांट पड़ती है। बहुत शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया, बहुत शुक्रिया। हम कोशिश करेंगे आपको गाइड कर सकें कि किस तरह से आप इस सिचुएशन को हैंडल करें। जी नवीद, आपकी तरफ आते हुए, अगर ऐसा पेशेंट कोई हो जैसा कि अभी उन्होंने रिक्वेस्ट की है, हमारे जो कॉलर थे उन्होंने कहा कि घर में उनके ससुर भी जुल्म करते हैं और गलत किस्म का, शायद वो बताना नहीं चाह रही थी, गलत किस्म का उनके साथ काम अंजाम देते हैं और फिर उनके ऊपर इल्ज़ाम, और जब वो कहती हैं तो वो कोई सुनता नहीं घर में, तो इस तरह के पेशेंट्स को आप कैसे हैंडल करेंगी? I think scenarios like this, if somebody is really, obviously that, you know, whatever is going on with between her father-in-law and the abuse, you know, if there are agencies out there, there's helplines that would, if she could contact them, they would assist and support her and guide her as to what steps to take and what is out there, what resources are out there. But failing that, if there's a real risk and she's desperate to get out, there's always the police. You can always contact the police. And domestic violence, as you said, has such a high profile.
you know, that that it is taken very seriously. It's not a matter like many years ago where the police wouldn't want to become involved in domestic cases, but now it has a very high profile. And so if nothing else, you can always call the police. You can always call the police. If you want to get out of a situation where there's risk, where you can't take any more, you can call the police and get out, and they would assist you. Otherwise, there are helplines. There's numbers you can contact, which is, as Noreen said, which are confidential. Mm-hmm. And sorry to interfere. Hamari khawateen ko pata hona chahiye, young ladkiyon ko, sabko, ke aap jab bhi kisi bhi hospitals mein jaate hain, maternity units mein jaate hain, har bathroom ke andar पेस्ट या उन्होंने नंबर जो है कांटेक्ट नंबर लगाए हुए हैं जिनसे आप आसानी कांटेक्ट कर सकते हैं, और ये इसलिए लगाए हुए हैं कि कॉन्फिडेंशियलिटी लोग ब्रेक नहीं करना चाहते, और वो बहुत अपने को समझते हैं कि हम खतरनाक सिचुएशन में हैं और किसी के सामने बात नहीं कर सकते, तो आप ऐसी जगहों से फायदा उठा के वहाँ से नंबर लेके आप कांटेक्ट कर सकते हैं बासानी. Exactly, and they maintain that confidentiality because obviously the agency is aware that this is a very sensitive topic, and that so they're not going to go in heavy-handed and make it worse for the person. Confidentiality is always maintained unless obviously somebody contacts, gives their details, and there's children involved. Then sometimes then agencies will have to become involved, because if there is a case where there's abuse, violence in a household, and there's young children, then you know, as much as you then agencies like social services do become involved, because we have a duty. Sorry, we've got a caller to you online. Ji, assalam alaikum. Assalam alaikum. Ji, aapna naam batana chahengi? Ji, main bilkul apna naam bataungi. Mera naam Asma. जी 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 आसमा बहन जी जी मैं आपका प्रोग्राम देख रही हूँ. जी जी बहुत अच्छा लग रहा है जी. तो मेरा एक छोटा सा सवाल है कि एक बहन ने भी कहा कि जब आपके साथ कुछ इस तरह का हो, वायलेंस हो, डोमेस्टिक वायलेंस हो जी, तो आप पुलिस से रابطہ करें या उनको बुलाएं या जो कुछ भी है. लेकिन मेरी फ्रेंड के साथ इतना कुछ हो गया, उस वो बेचारी बड़ी इनोसेंट थी, पढ़ी लिखी थी, लेकिन आप देखें हम लोग जब उधर से आते हैं हमारा एक्सेंट टोटली डिफरेंट होता है. हम लोग इंग्लिश नहीं बोल सकते या कुछ. उसके साथ उन्होंने पुलिस आई, वो बेचारी एक्सप्लेन नहीं कर सकी, और उसका घर टूट गया. उसको उन्होंने जो घर वाले थे उन्होंने झूठ सच मिला के पता नहीं पुलिस को क्या कहा. पुलिस उस बेचारी इनोसेंट औरत को लेगी, मेरी फ्रेंड को लेगी. तो ये हुआ कि ये बच्चों को मारना चाहती है, ये करना चाहती. कोई माँ इस तरह की नहीं होती जो अपने बच्चों को मारे. उसने बच्चे ले लिए. आज भी वो औरत पागलों की तरह, मैं उसके लिए रोती हूँ, पागलों की तरह सड़कों पर घूमती है कि मैं आपको बता नहीं सकती. वो बेचारी लोन ली है, उसको पता नहीं कि वो किधर जाए, किस हेल्प ले. उसका इधर कोई नहीं है सवाई चंद एक दोस्तों के. तो समटाइम ऐसे होता है कि पुलिस भी उनकी बात ही सुनती है. जो लोग उनको अच्छी तरह एक्सप्लेन कर सकते हैं या बता सकते हैं, जो बेचारे लोग उधर से बेचारी आती है हमारी खवातीन, उनके साथ बहुत ज्यादा होती है. तो प्लीज इसके लिए भी आप लोग कुछ करें. ठीक है. किसी माँ का गिला दुखे, किसी माँ के बच्चे ना कुछ छीने. इधर बहुत सी औरतें दुखी है. वो मैं अब वो किस तरह आपको बताऊं कि उनकी नस्लें तबाह हो गई है. उनके हम लोगों ने इधर कुछ नहीं पाया, सिर्फ नस्लें तबाह हुई है हमारी. हमारे बच्चे चले गए बुराई में, चले गए ले लिए के होमों में, चले गए कहाँ कहाँ चले गए. जो बेचारी औरतें नहीं एक्सप्लेन कर सकती या नहीं बोल सकती या उन बेचारियों के लिए अवेयरनेस नहीं है, प्लीज खुदा के लिए उनके लिए आप कुछ करें. इतना अच्छा प्रोग्राम आप कर रही हैं कि मैं रह नहीं सकी. तो मैंने कहा मैं भी आपसे बात करूं, और अपनी और अपनी फ्रेंड की फीलिंग्स जो कुछ ये एक थ्रू है आंखों बीती, ये इसमें कोई मतलब कहानी नहीं है, ये सच्चाई है जो कि मैं आपको बयान कर रही हूँ और बता रही हूँ. ठीक है. और मेरे से रहा नहीं गया, और मैंने जल्दी से आपका नंबर मिलाया. तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, मेरी बहनें बैठी हुई है, तो इसके लिए आप कुछ करें खुदारा इंशाल्लाह. तो बस इतना ही कहूंगी. थैंक यू मैंने आपका, आपने मुझे टाइम दिया, बहुत शुक्रिया आपका. मैंने आपसे बात की,
ओके जी, खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़ आसमा बहन, आपका बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। बहुत अच्छा पॉइंट, आपने सिर्फ अपनी हेल्प के लिए नहीं कहा बल्कि आपकी वजह से बहुत से दूसरे लोगों की भी हेल्प होगी। और जैसे कि आपने कहा, प्लीज़ हमारा प्रोग्राम गौर से देखते रहिए, हम आपको काफ़ी इसमें टिप्स देंगे, काफ़ी चीज़ें बताएंगे जिसकी वजह से कि आप और आपकी फ्रेंड को हेल्प मिल सकती है और वो अपने बच्चों को भी वापस ले सकती हैं। तो प्लीज़ आप नंबर्स नोट कर लें, जैसे ही हम आपको बताएंगे कुछ होम्स के नंबर हैं, कुछ ऐसी जगहों के नंबर के, आप उनको कॉन्टेक्ट करें। और फिर क्योंकि ज़ाहिर है कोई भी आप किसी भी किसी को साथ ले जा सकते हैं जो कि आपको वो ट्रांसलेट कर सके, इन्विजुलेटर सॉरी ट्रांसलेटर जी इंटरप्रेटर या पुलिस कम आउट नाउडेज और सोशल सर्विसेज एज अ सोशल वर्कर If there are cases where the person doesn't speak the language, but you always take an interpreter, they should be doing that. That's they a service because exactly because if you can't explain, you haven't got the language, then how are you going to explain the problem, what is going on? That's what happened. Woh bichari Pakistan se aayi hui hai, usko zahir hai language ki problem tha. But they should have, the police should have, there should have been an interpreter. And that's a very unfortunate case. Exactly. Maybe before, because now you have to have an interpreter. Lekin I think kuch zyada purana नहीं लगता, क्योंकि उन्होंने कहा कि उनकी फ्रेंड जो है अभी तक वो बाहर परेशान है और उसमें परेशानी में घूम रही है, उसके बच्चे ले लिए गए हैं, तो शायद रिसेंट ही होगा। लेकिन जी अगेन वही पावर अगेन एम्पावरमेंट की बात है ना, कि कौन माइट इज राइट। बिल्कुल, अब वो घर वालों का प्रेशर होगा ना कि ये बोल नहीं सकती तो हम आपको सही बात बता रहे हैं। You know, एक मैं पॉइंट जो रेज करना चाहती हूँ वो ये है कि हमारी जो औरतें जो पाकिस्तान से या इंडिया या बांग्लादेश कहीं से भी जो आती हैं, उनको फिर ये डर होता है कि ये हमें वापस ना भेजते हैं, हमारे बच्चे इधर रह जाएंगे, उसके लिए वो जातियां बर्दाश्त करती हैं, इसलिए वो जातियां बर्दाश्त करती हैं, इसीलिए वो इस तरह की जो सर्विसेज जो अवेलेबल हैं इंग्लैंड में, इसलिए वो कॉन्टैक्ट नहीं करते कि इस तरह अगर सामने आ जाएगी तो हमें वो वापस ना भेज दें, क्योंकि कई लोगों के स्टे नहीं होते, कई औरतों के अभी चल रहे होते हैं वीज़े या फिर इनडेफिनेट स्टे नहीं होता उनके पास, तो फिर इस वजह से वो नहीं कॉन्टैक्ट करते एजेंसीज़ को, इवन दो उनको पता होता है लेकिन वो नहीं करना चाहते क्योंकि उनको डर होता है कि हमें कहीं वापस ना भेज दें। You know, and obviously again what they're being told maybe by their husbands or their in-laws that if you do anything your children will get the children, you'll lose your children, and I think your children exactly are your biggest, and I think a lot of women fear that if they approach anybody or any service they're going to be separated and their children will remain with the father, and I think that's a big fear, and I think that keeps women back a lot, as you said, that's a very significant factor. Caller ki main appreciate karungi aur tamam nazreen ko bhi iski taraf mutawajjih karungi ke being a neighborhood ye hamari responsibility hai ki agar hum ye bhi padosi ka haq banta hai ki agar hum dekh rahe hain ki uske sath tashaddud ho raha hai, usko abuse kiya ja raha hai physically mentally jis tarike se, to बहसियत पड़ोसी ये इस्लामिकली हम पर वाजिब है कि हम उसको इस सिचुएशन में उसकी हेल्प करें और राइट वे में उसकी हेल्प करें अब और उसको गाइड करें ताकि वो इस सिचुएशन से निकले। मुझे बहुत अच्छा लगा कि इनका अपना केस नहीं था मगर उनके लिए कितने रोल ये दर्द और वो फीलिंग थी। और अगर इस तरीके से हमारी सोसाइटी में इस तरह की अवेयरनेस पैदा हो जाएगी तो जब सोसाइटी आपको सपोर्ट करने लगे ना, अभी तो मसला ये कि हम हमेशा माशरे को ब्लेम करते हैं, माशरा जो है वो इस सिचुएशन में हेल्पफुल नहीं है, मगर अगर इस तरीके से लोगों के अंदर अवेयरनेस पैदा हो जाए, सोसाइटी सपोर्ट करने लगे, तो फिर ये तो चंद अफराद हैं, इनको काबू करना या इनको उसकी सज़ा दिलवाना कोई ऐसा मुश्किल अम्र नहीं होगा। जी बिल्कुल। डॉक्टर खसाना, आपकी तरफ आते हुए हम आपसे पहले गुफ्तगू कर रही थी कि आपके पास जब पेशेंट्स आते हैं तो क्या आप स्ट्रेट अवे आपको पता चल जाता है कि ये विक्टिम है डोमेस्टिक वायलेंस का, तो उसी को थोड़ा सा हम देखते हैं कि कैसे आप डायग्नोज करते हैं कि ये डोमेस्टिक वायलेंस का विक्टिम है। देखिए ऐसा होता है कि पेशेंट पहले मिडवाइफ के पास जाते हैं जनरली, ठीक है, और मिडवाइफ बहुत ट्रेंड होती हैं हिस्ट्री लेने में पेशेंट की, और पेशेंट जो है डॉक्टर से ज़्यादा थोड़ा डिस्टेंस से रहता है बात करने में, लेकिन मिडवाइफ से बहुत क्लोज होता है, और वो बहुत अच्छे से उनकी ट्रेनिंग होती है पिन पॉइंट करने के लिए, और उनको ट्रेनिंग करते हैं कि हिस्ट्री कैसे लेना है। लेकिन अगर वो उस टाइम पे वो मिस हो जाए तो हमारी भी जिम्मेदारी एज अ डॉक्टर कि जब हमें मौका मिले,
कभी ऐसा होता है कि आप पेशेंट देख रहे होते हैं और आपकी नज़र बात करते में पड़ती है कि उसके हाथों पे निशान है या फेस पे निशान है या मुंह सूज जाए, तो हमको इग्नोर नहीं करना चाहिए, ये नहीं सोचना चाहिए कि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। अगर पेशेंट, जैसे कि मैं कह रही हूँ कि मैटरनिटी ऑब्स्टेट्रिक का पेशेंट है, कि माँ अगर प्रेग्नेंट है और जब वो आती है हॉस्पिटल में, तो हमारी ये जिम्मेदारी नहीं है कि हम सिर्फ ये देखें कि बच्चा ठीक है, बच्चा हरकत कर रहा है, कितनी प्रेग्नेंट, नहीं, हमें वो एक पेशेंट नहीं है, एक पूरा इंसान है माँ, और उसके दिमागी हालत का और उसके इमोशंस का हर चीज़ का रिफ्लेक्शन होता है बेबी पे। तो जब हम देखें कि माँ के ऊपर कोई निशानात हैं या उसकी आपको उसकी जो एंजाइटी या डिप्रेशन या उसके लुक, हर चीज़ को नोट करना चाहिए और इनक्रेज करना चाहिए। बात करने में आपको इतना हम्बल एज अ डॉक्टर हमें होना चाहिए कि पेशेंट अपने से करीब, हाँ, और रिलैक्स फील करे, और उसको हमें इस बात का हर कंसल्टेशन पे हमें यकीन दहानी करानी होती है कि जो भी हमारी कंसल्टेशन, इट्स ऑल कॉन्फिडेंशियल, कॉन्वर्सेशन इज कॉन्फिडेंशियल, हाँ, ताकि पेशेंट जो है वो बात करने में घबराए नहीं। फिर ज़्यादातर होता है कि पेशेंट एक नहीं तो दूसरे विजिट, नहीं तो तीसरे विजिट पे अपने उनको हम लोग, हाँ, कनेक्शन हो जाता है, और हमसे ज़्यादा हमने बताया जैसे कि मिडवाइफ से कनेक्शन हो जाता है। फिर जब ये इशू उठता है तो फिर हम लोग उनको, हम डायरेक्ट मैं रेफ़र नहीं करूँगी, लेकिन मैं जो स्पेशलिस्ट हमारी मिडवाइफ होगी उसको हम निशानदेही करेंगे और वो फिर उनको इन्वॉल्व अकॉर्डिंग टू पेशेंट रिक्वायरमेंट। और दूसरे ये भी देखते हैं कि पेशेंट किस हद तक जाना चाहती है। जैसा कि आपने कहा कि हमारी सोसाइटी में जो इंग्लिश हो चाहे एशियन हो, लेकिन हमें अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ज़्यादा प्रॉब्लम हमारी एशियन कम्युनिटी में है, क्योंकि हमारा जो ग्रोथ है ना, इवन मैं डॉक्टर हूँ लेकिन मुझे पता है कि जब हम हमारी डेवलपमेंट होती है तो जगह जगह हमें रोका जाता है। जी, एक्सक्यूज मी, मेरे साथ कॉलर है जी। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, आई थिंक स्पीकर पे, अस्सलाम वालेकुम, जी अपना नाम बताना चाहेंगे भाई? जी मेरा सिस्टर, मेरा नाम मोहम्मद अली है, मैं लंदन से बोल रहा हूँ। मैं आपको तो एक तो मुबारकबाद देता हूँ और अल्लाह सुबहान तआला आपको इस प्रोग्राम का आजर दे, और मैं अपनी बहनों को यही कहूँगा कि आप ये प्रोग्राम इसको कंटिन्यूज रखें और इसको बंद न करें, क्योंकि जिन औरतों के साथ, मेरी बहनों के साथ जुल्म हो रहा है, वो उनको होप मिली है कि आप बैठी उनके, उनकी जो प्रॉब्लम है उनको डिस्कस कर रही हैं, इंशाल्लाह ताला वो आपसे रब्ता करेंगी और आहिस्ता आहिस्ता वो उनको हौसला मिलेगा और उनको गाइडलाइन मिलेगी इस प्रोग्राम से। तो अल्लाह सुबहान तआला आपको इस प्रोग्राम का अजर दे और मैं दुआ करता हूँ और इसको कंटिन्यू रखें जितने भी इसके ऊपर प्रोग्राम कर सकते हैं, क्योंकि ये जुल्म के खिलाफ है। जज़ाकुमुल्लाह खैर मेरी बहन। जज़ाकुमुल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया भाई आपका कॉल करने का। जी वापस, जी आप अपनी बात को जारी कंटिन्यू करते हुए बता रही हूँ कि क्योंकि हमारी तरबियत में सप्रेशन होता है और वही सप्रेशन लेके हम पाकिस्तान से यहाँ पे आ जाते हैं। कल्चर यहाँ की सोसाइटी में अंग्रेज़ भी उतने ही सफ़र कर रहे हैं जितना एक एशियन, लेकिन उसको अपने राइट्स पता होते हैं। एक ना एक दिन ये उम्मीद होती है कि जो अंग्रेज़ लड़की है वो बहुत ज़्यादा देर तक सप्रेशन नहीं बर्दाश्त करेगी, वो या तो अच्छा, उनका सिस्टम भी फैमिली डिफरेंट है, वो चल आसानी से निकल के जा सकते हैं। लेकिन हमारी सोसाइटी में जब एक बच्ची वहाँ से आती है, यहाँ भी बच्चियाँ, वहीं के बच्चों के लिए हम नहीं प्रोग्राम कर रहे हैं, हम अपने यहाँ के बच्चों के लिए भी कर रहे हैं, यहाँ के बच्चों के लिए भी कर रहे हैं, क्योंकि यही अब हमारा सरमाया है। तो वो क्या होता है कि उनको घर में भी मना किया जाता है कि नहीं, थोड़ा बर्दाश्त कर लो, थोड़ा बर्दाश्त कर लो। ये जो बर्दाश्त है ना, टॉलरेंस, अब इस हद तक हो जाता है कि वो बच्चियां सफ़र, अच्छा हम समझते हैं कि हाथ पैर नहीं, जो वर्बल अब्यूज़ होता है, बस एक पढ़े लिखे जाहिल के लिए भी और एक पढ़े लिखे के लिए भी, जो वर्बल अब्यूज़ होता है वो इतना सिवियर होता है, वो उसको आपको इमोशंस को भी आपके वो
सप्रेस करता है और आपको एक एंगर सिचुएशन में ले आता है, पूरी पर्सनैलिटी डैमेज होती है जैसे आप कह रही हैं। उससे कितने लोग देखिए, एक एक मिसाल, एक ये लड़की है, एक वाइफ है, उससे उसका हस्बैंड रिलेटेड है, बच्चे हैं, सास ससुर हैं, उसके अपने माँ बाप हैं, माशरा है, एक पर्सनैलिटी डैमेज होने से उसके सारा अतराफ डैमेज हो जाता है। And I think with also with the physical abuse and emotional abuse, you know, it is about the abuser seeking power over the victim. Mm-hmm. And I think, as you said, that, you know, the emotional abuse, it knocks a person's confidence and self-esteem so much that the cycle is even harder to break. So you become so, you hit such rock bottom that then to actually, even if you know there's agencies out there, there's support out there, you just cannot do it. Because your self-esteem and confidence is so low. कि आपकी तरबियत में ये शामिल होता है ना कि आपने अपने खानदान की औरत की जो एजुकेशन की जाती है, जो अपब्रिंगिंग होती है, उसको ये होती है कि तुम्हें फैमिली की इज्जत का सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारे ऊपर है। जरूरी नहीं है कि ये मैं जो काम कर रही, सॉरी आपकी जी, बात जी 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 काटती है क्योंकि मैं काम करती जैसे नर्सरी नर्स, तो एक छोटी सी बच्ची थी, 4 साल मासूम बच्ची थी, उसके जिसम पे नील होते थे, वो जो लैंग्वेज यूज कर रही थी ऑब्वियसली ऑब्सीन, और छोटे लड़कों के साथ हो रहे ना, मैं जब उसमें मैंने अपनी जो असिस्टेंट थी उसको मैंने बोला कि आई थिंक इसके घर में कुछ है, फिर हेडमिस्ट्रेस को भी हमने बताया, और फिर जब पता चला कि वो गोरी लड़की है और उसकी माँ का जो बॉयफ्रेंड उसको अब्यूज़ कर रहा, माँ को पता भी है, मगर अगेन वही चीज़ है, ही इज़ गॉट द पावर, ही इज़ ओवर द कंट्रोल, शी कांट डू एनीथिंग अबाउट इट। और फिर बाद में फिर है ना उसको फिर है ना सजा भी हुई, सारा काफी लंबा केस हुआ, मगर है ना माँ आवाज नहीं कर रही थी, क्योंकि मस्ट बी के माँ की भी, जैसे नवीद ने भी कहा कि सेल्फ एस्टीम लो होगी तो शी कुड नॉट डू इट, अदरवाइज कैसे माँ कैसे टॉलरेट कर सकती है। और जैसे अभी आपने जिक्र किया, वाकई में ऐसे बहुत से और भी केसेस हमने सुने हैं कि ये अब्यूज जो है ये बहुत ज्यादा कॉमन हो रहा है, ये बात का है कि जो उसको मतलब के निशानदेही भी करवाते हैं तो वो आंखें बंद कर लेते हैं, वो उनमें इतने गट्स नहीं है, वो इतने स्ट्रांग नहीं होते अपने आप को, उनमें इतनी विल पावर नहीं होती कि वो इसके अगेंस्ट, उनको ये होता है कि अच्छा अगर के फॉर एग्जांपल जैसे आपने मिसाल दी है कि माँ है मगर उसका बॉयफ्रेंड उसके साथ, वो अपने बॉयफ्रेंड से रिलेशनशिप को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रही है बनिस्बत अपने बच्चे की, जब बीइंग अ मदर तुम्हारी प्रायोरिटी तुम्हारी औलाद होनी चाहिए। मसला ये भी फाइनेंशियल इशू जो है ना, हर चीज़ के गिर्द, जो हर चीज़ है ना उसी के गिर्द रिवॉल्व कर रही होती है जी, क्योंकि औरत होती है हर सोसाइटी में, चाहे वो इंग्लिश हो या एशियन हो, हर एक देखिए इंडिपेंडेंट नहीं होती, और अगर काम कर भी रही होती है तो उसके सफिशिएंट ज़राए नहीं होते, उसके सामने बच्चों का इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है कि ये जो प्रोसेस कंटिन्यूसली जो अब्यूसिव उसको आदत पड़ जाती है और आदत को वो सहने लगती है, इसलिए कि उसको ये डर होता है कि मैं अगर बच्चे को लेके निकल भी जाऊंगी तो मैं कहाँ जाऊंगी, और अगर मैं जहाँ जाऊंगी क्या वहाँ मेरी इज्जत या मेरे बच्चा सेफ होगा, सेफ्टी। अब देखिए घर सबसे सेफ प्लेस होती है, हालांकि उसको उस घर में सेफ्टी तो है लेकिन वायलेंस के साथ है, लेकिन हो सकता है उसकी नज़र में वो अभी भी बेहतर जगह हो एज कम्पेयर टू किसी ऐसी जगह, स्ट्रेंज जगह जाने के, जहाँ उसको ज़बान का भी मसला हो, नहीं भी हो तो कल्चर का, सेफ्टी का, तो इतने सारे इश्यूज हैं औरत के साथ फाइनेंशियली, तो बिकॉज़ इट्स इजी इफ यू आर नॉट वर्किंग। पूछूंगी कि यहाँ पे ये मसला है फाइनेंशियली, अगर ऐसी सिचुएशन हो तो यहाँ तो गवर्नमेंट भी आपको इस इश्यूज में सपोर्ट करती है। You do, but I think again it's about the unknown, when you don't know what's available, if you come from a different culture, if you if you have been told, even if you've been here for many years but you've not been told, you've been kept in the house, you don't really know the culture, you don't know what's available, don't know your rights, and maybe you know if your family, your in-laws or that are saying, you know, you won't get any money, you won't get any help, you won't, you start believing that and you don't have the confidence. जाती है ना, अगर औरत का स्टे नहीं हुआ है तो फिर बेनिफिट्स आदमी के नाम पे होते हैं, तो फिर ऑब्वियसली बहुत सी चीजें क्योंकि अगर औरत का स्टे नहीं हुआ है, शी इज स्टिल अंडर द वीजा, तो फिर बेनिफिट्स सारे तो आदमी के नाम होंगे, तो फिर ऑब्वियसली शी वोंट टेक द स्टेप
तो अगर वो इन केसेस को अगर वो काउंसलर्स के साथ डिस्कस करे तो वो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकेंगे, कुछ उसको अलाउंस नहीं मिल सकता है। इफ देयर आर केसेस, ऑब्वियसली इट्स नॉट जस्ट द केसेस हु हैवंट गॉट स्टे, देयर इज लॉट्स ऑफ केसेस ऑफ वुमेन हु हैव स्टे हु आर फ्रॉम हियर इवन नॉट जस्ट फ्रॉम पाकिस्तान हु आर बीइंग अब्यूज्ड but they don't know what's out there, what's available, because you know they've been conditioned maybe, and they're not a lot of, you know, not even allowed to go out, so they don't really know what is available. But there are, if obviously you take that step here, you do, you know, if you were to leave with your children, you would be in receipt of benefits, you would get financial support, you'd get your child benefits, you can have that directed to you, your child tax, you would have your child tax credit, single parent allowance bhi milega, which is more than the normal family allowance. This is only if you've got a stay here. No. If you have not got a stay, or us situation mein ye nahi human rights wale help karte hain aapko, you would still get some support. Uska effect padta hai uski situation pe stay pe. You might even get to stay even faster. I've known a case. I think you can use... Ye nahi ki usko deport kar diye. No, because I think they look at what's been happening and the abuse and the violence. And also, as Tazeen has said, if you have children especially, then there are services that would assist you. They're not going to leave you totally isolated and not give you any financial assistance. They would assist. You know, and also, as you've said, there's hostels out there. When you have refuges and hostels, they support you. They will. You have a support worker. They would assist you in leaving the household where there's violence. Assist you, get you into a hostel where it's very confidential. Nobody knows these addresses, and you were provided with a lot of one-to-one support, counselling within these hostels, and then they support you to then finally house you. And housing, you can, if you have a family, which say if you're based in Birmingham and you obviously there's been abuse and you've left the household, then there's a threat there that if you're going to be housed back in Birmingham, you know, you're going to be frightened that if somebody sees me. So they will support you and house you outside of the, you know, outside of the city. If you have to go up north somewhere, Scotland, wherever, they will support you and do that. New life. So where keep it confidential. And keep it confidential. So that, because obviously they take into account the fear aspect that if you've left a situation and they're not going to house you nearby or within the city, if you then say that you want to be housed outside, they will support you and only guide you can you. Contact who you want to contact. Jo ladki hai wo khud jisko contact karna chahti hai wo apne confidential wo contact karti hai. Okay, acha yahan pe ji karna chahti hu ki jaise agar koi for example koi maa hai ya koi aurat hai jo disable hote hain और अगर कोई बच्चा डिसेबल है तो ऐसी सिचुएशन में उनको बाहर निकलना घर से और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि उनको फिर वो सारा जो ऑब्वियसली जो सेटअप होता है उनके घर में उनके बगैर नहीं कर सकते तो फिर वो और ज़्यादा मुश्किल यू नो दे हैव टू सोचती मैं अकेली कैसे कोप करूँगी अगर मैं यहाँ से निकल भी गई तो बिल्कुल लेकिन उसको भी फिर अकॉर्डिंगली आई थिंक हेल्प प्रोवाइड करते होंगे तो जैसे अभी हम इसी केस को लें क्योंकि हम चाहेंगे कि इनको थोड़ा सा सोल्यूशन भी बता दें क्योंकि उन्होंने हमें कॉल किया था जैसे कि वो हमारी सिस्टर आसमा बहन है उन्होंने अपनी फ्रेंड का भी मेंशन किया है कि वो भी सिचुएशन में है और बच्चे भी उससे ले लिए गए हैं तो आप क्या सजेस्ट करेंगे वो इस वक्त क्या कर सकती है वो फ्रेंड उसकी See, I'm very surprised that that's something that's quite unusual where they've removed her children and separated her from the children. I would find that unless there's some kind of evidence, obviously if she's saying that they had said that she's been hitting the children or smacking, I don't know, but I'm very surprised that they've taken that action where they've removed the mother from the children and place them with the So maybe the children you see have spoken against because I'm very surprised because if a child either the child has disclosed something and because again they've maybe brainwashed because that usually is not how it happens. So do you think a solicitor could be involved in it? Exactly. You know, in a situation like this, if she's innocent and obviously firstly if she is contacting any agency, she should insist on an interpreter because that's her right. Because if you don't have the language, how are you going to convey what your difficulties are? How are you going to convey this is what's been happening? And then also legal, she must, because she would be entitled to legal aid. She's not working. I don't know if she's not working.
she would be entitled to legal aid. And certainly with a solicitor, she can certainly have a case. She can put her case forward, and he can then She should also, she should go to a doctor first and get a report that she's saying there's nothing wrong with her, she's not insane. और क्योंकि वो जब ना इल्जाम लगाते कि माँ उसका दिमाग ही तोड़ सही नहीं है मेंटली डिस्टर्ब but if she is and she can always say that look you can check my medical records exactly if you haven't got a mental health issue you can check the records but a solicitor certainly in this scenario because they can represent her case if she's an innocent party and she can take an interpreter she must have some representation and a legal person will assist her and they should वालेकुम सलाम जी अपना नाम बताना चाहेंगी जी मिसेस अली फ्रॉम एडिंगटन इन बर्मिंघम जी जी सॉरी मैं यह कहना चाह रही थी कि आपका टॉपिक बहुत अच्छा है डोमेस्टिक वायलेंस का और आप लेडीज के बारे में बात कर रहे हैं लेकिन ये प्रॉब्लम मेंस में भी है और जस्ट बिकॉज मतलब एशियन कम्युनिटी में इतना वाइडली स्प्रेड नहीं है या इट्स नॉट मेंशन ये इसका मतलब नहीं कि प्रॉब्लम नहीं एक्सटेंड करती तो जो एडवाइस आप लोग दे रहे हैं है बहुत अच्छा है लेकिन आई थिंक देयर सम एजुकेशन दैट वी नीड नॉट ओनली फॉर वुमेन बट फॉर मैन एज वेल एंड द सपोर्ट नीड्स टू बी ऑफर्ड ऑन बोथ साइड्स can you प्लीज स्पेसिफाई व्हेन यू सेइंग दैट दिस प्रॉब्लम इज found in men as well sorry can you please specify a little women abusing whether it's mentally or physically their husbands that's also quite it's a taboo subject within the Asian community but it still is a problem and when you're talking I understand like you know a lot of the references are made to women but I think there needs to be like a fair side to both and advice needs to be given to not only women but also to men as well. Okay. I don't think we're saying Thank you, Mrs. Amin, for joining us today in this program. Thank you so much for your advice. We'll talk on that, inshallah. Nobody's saying, and I think we're aware that obviously that not every case where the perpetrator is the male, there are cases where the female are perpetrators. But the majority, we're looking at a majority here, and the majority, unfortunately, the perpetrators are males and the victims are females. But nobody's saying that, oh, yes, there's never a case where The man is not involved. There are obviously the men who come from Pakistan. Yeah. No, we India, do know. Bangladesh. Actually, the ratio is like this. कि अगर फीमेल 1 in 4 है तो मेल 1 in 10 है. Exactly. लेकिन वो बिल्कुल आपकी बात ताज़ीम सही है. ये मैं अपने घर में भी आज बात कर रही थी कि जो और ये मैं निशानदेही यहाँ ज़रूर करूँगी कि जो हमारे लोग यहाँ पे हैं लड़कियों की शादी पाकिस्तान से बांग्लादेश से जहाँ से भी लेके आते हैं लड़कों को मैंने अपनी आँखों से देखा है कि उनका बड़ा अब्यूसिव बिहेवियर होता है हालांकि बहुत पढ़े लिखे घर होते हैं और बहुत आसानी से उनको निशाना बनाया जाता है और ये नौबत है कि लड़कियाँ इतनी अपने आप को स्ट्रॉन्ग सिचुएशन में या क्या बोले इतनी एम्पावरमेंट होती है लड़कियों की और हमें नहीं रुखसाना बहन मैं आपकी बात काटती हूँ मैंने भी कुछ ऐसे केसेस को डील किया है मैं काउंसलर या कुछ ऐसी नहीं हूँ मगर स्पिरिचुअली लोग जो शेयर करते हैं अपनी प्रॉब्लम्स को कि यहाँ पे सिर्फ लड़की की नहीं है समटाइम्स लड़की अपने उस हस्बैंड के साथ हैप्पी लाइफ गुजारना चाहती है मैं लड़की के पेरेंट्स उसको अपने लिए मतलब कि एक तरह से प्रॉफिट और वो उसके चक्कर में देखते हैं कि हमने तुमको बुलाया है लिहाजा अगर तुम यहाँ जॉब करोगे इतनी परसेंटेज तुमको हमें मतलब अपनी सैलरी में से इतना हमको तुम्हें देना होगा और खिदमत गुजारी मतलब कि हमारा फुल टाइम तुम सर्वेंट जी ये केसेस हैं bigger stigma because as a man you're supposed to be the you know you're the male you're the macho you're not supposed to be a victim so it would be harder for a man to come yes aadmi ke sath ki wo us itni embarrassed situation mein hota hai aur itna shameful feel karta hai usse aurat humme koi takleef hum ro do ke apne bachchon ko apne
घर वालों को बता कर देती औरत, लेकिन जो ईगो आदमी होता है वो इतने अपने को शेमफुल सिचुएशन में फील करते हैं कि वो तो बेचारे आगे बढ़ के आके किसी घर वालों को भी नहीं बता सकते, बाहर भी बताने में शर्मिंदगी महसूस करते हैं। नहीं तो यही हम अपने नाजरीन को इस बात की तरफ मुतवज्जा भी करना चाहेंगे नबीला बहन आपकी इजाज़त से कि यहाँ पर जो तशद्दुद के हवाले से गुफ्तगू हो रही है वो किसी खास एक कहना चाहिए एक उसमें नहीं है, इन जनरल तशद्दुद में चाहे वो मर्द शामिल है चाहे वो औरत है उन तमाम के हवाले से यहाँ गुफ्तगू हो रही है ताकि लोगों में अवेयरनेस हो। जिन जिन के इस तरह के केसेस हैं माशाल्लाह से यहाँ पे हेल्प मौजूद है वो शेयर कर सकते हैं प्रॉब्लम को। मैं ये कहना चाहती हूँ इधर के अगेन जैसे मेंस के हवाले से उनको आई नो इट्स डिफ़िकल्ट लेकिन उनको आगे आना चाहिए और बताना चाहिए और बीइंग अ काउंसलर इट्स रियली हार्ड फॉर देम टू ओपन अप इन फ्रंट ऑफ अ फीमेल काउंसलर तो इट्स रियली रियली हार्ड बट आई हैव सीन क्लाइंट्स लाइक दैट जो के आते हैं और यू नो आके यू नो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट फॉर देम मगर उनकी भी सिचुएशन यही होती है ना कि वो भी उसी तरीके से। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम और आपके टॉपिक चूज करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिसेस अब्बास बात कर रही हूँ। जी जी फरमाइए। हेलो जी जी फरमाइए। थैंक यू। आई डोंट नो मेरे पास आई वांटेड टू शेयर थोड़ा सा आपके साथ और एक सवाल भी था। आई डोंट नो आपके पास टाइम होगा। जी जी फरमाइए प्लीज। बिकॉज आपके टॉपिक के अकॉर्डिंग मुझे बहुत याद है कि एक दफा मैंने एक क्यूएन की रिपोर्ट पढ़ी थी इसी टॉपिक पे और उन्होंने कहा था कि अफ्रीका में एक गांव था जहाँ पे छोटी सी गांव थी और हर दिन एक शोहर अपनी बीवी को मारता था और गांव है छोटा सा गांव था तो सबको ये चीखने की आवाजें आती थी जी जी। और किसी ने कुछ नहीं किया और फाइनली औरतों ने लेडीज सब ने डिसाइड किया कि बहुत हो गया है और कि कल के दिन ये हमारी बेटियों का हाल ना हो तो उन्होंने जो हाथ में आया किसी ने देखी उठा के किसी ने लकड़ी ली और उसने उनके घर को घेर लिया और उसने शौहर को बाहर बुलाया और उनको बहुत बड़ी धमकी दी कि अगर इस दिन के बाद आपने कभी अपनी बीवी को हाथ लगाया आप तुम बचपन नहीं पाओगे। उसे कहा उस दिन गया और कभी शौहर ने अपनी बीवी को हाथ नहीं उठाया। तो ये औरत जो यूएन की कह रही थी कि हम जितनी भी पॉलिसीज लिख लें जो भी हम काम कर लें मगर जो सोसाइटी करती है वो इट्स मच स्ट्रॉन्गर और मच इट्स मोर इफेक्टिव कि हम चुपचाप ना बैठे और वेट करें कि कोई और हमारे लिए करेगा। बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह। और दूसरा सवाल आप कह रही थी हमारे माशरे में और आई गेस कल्चर और रिलीजन का मिक्सअप हो गया हमेशा ये लगता है कि हमारी लेडीज या लड़कियों को ये मैसेज मिलता है कि इट्स बेटर कि अगर आप शौहर आपके साथ बुरा सलूक कर रहे हैं मार पीट है तो आपको ज्यादा अजर मिलेगा आप अगर सबर का आप मुजाहिरा करें और आई डोंट नो ये क्या है आपको जन्नत मिलेगा और ये आप सबर करें सबर मिले आप सबर करें और तो यू नो इट्स इतना ही मिक्स सिग्नल ये नहीं और कहीं और से हम सुनते आ रहे हैं हुसैन के दर से हमारे यही सीखा कि जालिम के सामने कभी झुकना नहीं चाहिए। बिल्कुल। तो यजीद भी कोई एक ही जालिम तो नहीं है ये भी जुल्म है तो आप क्या कहना चाहिए इस पे। Thank you so much. Jazakumullah khair for calling us and joining us today. Thank you. Can I just say, I think that was very significant because I think there's a cross between cultural and religious. Yes. I think sometimes women, are maybe feel that, you know, a man has the right to chastise his wife. But that's taken out of context, I think, and sometimes I think that's where we have to be very careful because a lot of women, men will say that, you know, I have a right to do this because you're my wife. And I think that's where we also have to be very mindful of that. There's what, you know, beating somebody, I don't think is acceptable. Yeah. And I think that's something that we really need to... we are running out of time. Oh. Just few minutes left and we have got to cover a lot and we had so many other points to discuss today. But inshallah probably we'll continue hum dusre program mein apna program jo hai isi ko continue karenge topic ko inshallah lekin thoda sa hum jo kam se kam jo sawal aaye hain let's give them the profitable answer taaki you know thoda sa unko satisfaction ho jaye ki aaj unki jo solution thi
वो सॉल्व हो गए, जो भी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई है. तो एक तो मैंने आपसे पूछा था सवाल, जो कि उन्होंने अपनी फ्रेंड्स के हवाले से भी कहा था जिनको बच्चे ले लिए गए हैं, तो आपने उनको एडवाइस की थी कि अभी भी वो जाके सोशल वर्कर को कॉन्टेक्ट करें, और यहाँ के एंड सोलिसिटर को कैसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं. अच्छा, किसी भी सोलिसिटर के पास जाके. Obviously explain her case, and as a solicitor, if they don't have the language, they will ensure that there's an interpreter. So then she can convey. क्योंकि किसी Asian solicitor के पास जा सकती हैं जहाँ पे कि language problem ना हो और वहाँ पे जाके. But otherwise they would provide, they should provide interpreters. I'm surprised that the social workers, like for some other, the other case you were mentioning, don't provide an interpreter. They should. That's the standard policy that they have to provide interpreters if there's no language. और वो जो मेरे पास homes हैं, उनके थोड़े से phone numbers हैं. नाज़रीन, अगर आप note करना चाहें, कोई भी ये जो homes हैं, एक है रोशनी जिसका number है 08707070098. ये जो refugee homes हैं domestic violence के, और एशियन होम्स हैं, और दूसरा है एशियन रिसोर्स सेंटर 01215230580. तो प्लीज़, और एक और है भरोसा हेल्पलाइन, जो भी लोकल नंबर है बर्मिंगम का 01213030368, और दूसरा नंबर है इनका एक्सटेंशन दूसरी है 0369. लेकिन ये सब लोकल नंबर हैं, कोई आप ऐसा नंबर है जो कि नेशनल लाइन पे, ये कोई ऐसी लाइन है जिस पे कि किसी और सिटी में भी लोग कांटेक्ट करना चाहें, तो कोई हेल्पलाइन ऐसी हो नेशनल? वुमेन्स एड का नंबर डायरेक्टरी में से या फ़ोन ऑपरेटर से ले सकते हैं, या हम नेक्स्ट प्रोग्राम में इंशाल्लाह आपको देंगे वुमेन्स एड का, जो कि इंटरनेट से भी मिल जाएगा. किसी के पास एक्सेस ना हो तो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में आपको वो देने की कोशिश करेंगे. एक और जो हमें सवाल आया था, जो आयरलैंड से भाई थे, आई थिंक दिट वॉज मोर ऑफ अ लीगल केस, व्हाट डू यू थिंक, जो उन्होंने कहा था कि आई थिंक दैट्स मोर टू डू विद देयर स्टे इजंट इट एंड वर्किंग एंड I think he should contact one of the solicitor, I think. Yeah, definitely. And human rights right. as well. Yeah. And human rights. Okay. In terms of number the situation happening in their house, he was asking ke wo kya kare, wo jo domestic violence ke issues ho rahe hain. To uske liye main kahungi ki counseling karwaye. काउंसलिंग से उनको थोड़ा इमोशनल सपोर्ट मिलेगा. तो ऑब्वियसली घर में अगर इमोशनल सपोर्ट इज़ बेटर, तो फिर एक दूसरे से आराम से बात कर सकते हैं. जीशन में ये बताऊंगी कि गवर्नमेंट और होम ऑफिस कि अगर आप साइट पे जाएं तो बहुत क्लियरली होम ऑफिस ने कंडेम किया है, और नए बहुत सारी एजेंसीज को सपोर्ट कर रहे हैं और गवर्नमेंट भी. तो आप अगर हमारी ख़वातीन अगर इंटरनेट पर जाएँ तो बहुत क्लियरली उन एजेंसीज के नाम भी, होम ऑफिस के पेज पे नाम भी, मल्टी एजेंसी जो वर्क हो रहा है, और गवर्नमेंट की ने भी जो फंडिंग, बहुत बड़ी फंडिंग की है गवर्नमेंट ने अप टू 2015 तक, तो वो सारे उन्होंने जो भी एजेंसीज हैं उनके नाम मौजूद हैं जो रिलायबल यानी कि जी गवर्नमेंट की तरफ से. होम ऑफिस ने अपनी साइट और उसने होम ऑफिस ने जो लीफलेट प्रिंट किया काफी कंडेम किया हुआ उसमें डोमेस्टिक वायलेंस को, और एजेंसीज के नाम लिखे. हॉस्टल्स जो है सारा सलूशन नहीं है, यानी कि हॉस्टल्स जो है अच्छे हैं, और यू हैव टू शेयर वन बाथरूम वन टॉयलेट. सब और भी फैमिलीज होती हैं, अच्छे कंडीशंस भी इतने नहीं हैं उनमें, मगर ये है कि इट्स अ टेंपरेरी, क्योंकि टेंपरेरी आपका स्टेप है कि ना, डोंट बी डिसहार्टन बाय दैट, क्योंकि उसके बाद आपको अल्लाह ताला इंशाल्लाह ना वो है ना वो मकान तो वो जो है ना मकान भी आपको है ना दे देते हैं, और है ना usually with kids, children is usually a home. अगर सिंगल हैं तो यूजली फ्लैट में. सो होम ऑफिस की वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं. और दूसरा आपने बताया था कौन सी, ह्यूमन राइट्स की और वेमेन एड, ये दो तीन आपको हमने एड्रेसेस दिए हैं. आप ऑनलाइन जाके इनको यहाँ से इंफॉर्मेशन हासिल करके तो मज़ीद हेल्प ले सकते हैं. लेकिन क्विकली एक हमें कॉल आई थी जिसने कहा था कि घर में मुझे अब्यूज़ होता है सोसर से और लोगों से, और मैं जब उसकी रिपोर्ट करती हूँ तो मुझे उल्टा मुझे ब्लेम किया जाता है. उस हाल में वो औरत क्या करे, क्विकली वो किसको कॉन्टेक्ट करे, पुलिस को But she should contact one of the helplines. I think one of the the helplines that you have given the numbers. Okay, but do you know helpline has got quite a long wait as well. So sometimes लोगों के पास इतना time नहीं होता कि कोई आ जाए घर में या कुछ. तो what is the quick way to contact someone? Then she can always also approach social services. She can always go and speak to a social worker who could then assist her and signpost and assist her with.
अपनी सर्जरी से डॉक्टर से हेल्प ले सकते हैं और द जीपी एक्चुअली यस जीपी वुड बी द बेस्ट एंड से व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग एंड हाउ दे आर टर्निंग थिंग्स एंड हाउ नोबडी इज लिसनिंग टू हर जीपी शी कुड गो टू हर जीपी ओके एंड दे विल असिस्ट एंड साइनपोस्ट हर एंड सपोर्ट ओके बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे हियर इन दिस प्रोग्राम और आपने इतनी इन्फॉर्मेशन दी एंड आई एम श्योर बहुत से लोग बेनिफिट इससे हुए हैं और इंशाल्लाह विल ट्राई टू कंटिन्यू एंड होपफुली इफ आप थोड़ा सा और टाइम देंगे हमें ताकि लोग इतने उसमें जो है वो फ़ायदा उठा रहे हैं इंशाल्लाह ताला और मोहतरमा फ़ैज़ साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और नाज़रीन हम इंशाल्लाह ताला पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि इसी टॉपिक को दोबारा से लेके आएँ क्योंकि अभी जितना हम भी डिस्कस करना चाह रहे थे सारे पॉइंट्स वो डिस्कस नहीं हुए और आइंदा इंशाल्लाह हम उस कुरान मजीद के उस आयत को आयत नंबर सूरह निसा की आयत नंबर आई थिंक गालिबन 34 है जिसमें कि लिखा गया है कि जो शौहर है वो बीवी को मार सकता है हम उसको डिस्कस करेंगे कि वो क्या उसकी फ़िलासफ़ी क्या है उसका क्या मतलब है और किस सेंस में वो जो वर्स है वो किस सेंस में वो आयत को एक्सप्लेन किया गया और लोगों ने कैसे उसका लिटरल मीनिंग लेके और कैसे उसका गलत इस्तेमाल कर रहे हैं तो इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम उसको भी डिस्कस करेंगे और दूसरा ये भी कि औरत को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हक़ दिया कि वो अपने लिए खुद खड़ी हो उसको ये नहीं है कि वो जुल्म सहती रहे तो वो चूँकि मज़लूमियत में चाहे तुम्हारे कॉलर भी थे कि औरत को ये कहा गया कि तुम शौहर की मज़लूमियत सहती रहोगी तो तुम्हें ज़्यादा सवाब मिलेगा जन्नत मिलेगी अजर मिलेगा ये बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है मज़लूम अगर सहता रहेगा जुल्म तो ये भी अल्लाह सुब्हानहू तआला इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता वो कहता है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी ये कहा है कि मज़लूम जो है वो अपने लिए अपने कदमों पर खुद खड़े अपने लिए अपने हक़ के लिए खड़ा हो सकता है तो बस इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम दो तीन पॉइंट्स ये वाले मेन डिस्कस करेंगे विद अदर पॉइंट्स इंशाल्लाह ताला तो उसको हम इंशाल्लाह ज़रूर एडवर्टाइज़ करेंगे कि कब हमारा जो नेक्स्ट प्रोग्राम है वो आ रहा है मे बी नेक्स्ट मंथ जो हमारा मंथली प्रोग्राम है उसमें हम ये डिस्कस करें इसी को कंटिन्यू करें तो हमारे प्रोग्राम का जो है एडवर्ट वो आप देखते रहिएगा तो नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू